आज हम करने जा रहे हैं इंस्टॉल रैम ROG G16 लैपटॉप में। इसमें 8 GB रैम आती है, Ryzen 7 है। ये रैम मैंने ख़रीदी थी 8 GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड पे। इसको आज हम इंस्टॉल करेंगे इस पर। मैं ऑलरेडी खोल चुका हूँ इसे, मैं आपको बंद करते वक्त दिखा दूँगा। इट इज़ वेरी इजी प्रोसेस, ज़्यादा कुछ करना नहीं होता। चलिए शुरू करते हैं। पहले ये रैम निकाल लेते हैं। रैम ऐसे आती है, वारंटी के साथ है। इसकी फ़ोटो खींच लीजिएगा क्योंकि इस पर सीरियल नंबर लिखा होता है और डिटेल्स लिखी होती है रैम की। रैम निकालने के बाद जो नाम है वो ऊपर रहेगा। ये स्लॉट है रैम के, इसमें SSD भी एक्स्ट्रा डल सकती है। तो अभी तो रैम की इसमें ज़रूरत पड़ी है काफ़ी, क्योंकि 8 GB थ्रॉटल कर रहा है ये नॉर्मल यूसेज में भी। तो अभी ये डाल रहे हैं। इंटेक्स की इस पर डली हुई है अभी, क्या कहते हैं, SSD। ए डेटा की मैंने 8 GB रैम मंगाई है एक और स्लॉट में। पिन देख लीजिएगा, स्टिकर ऊपर रहता है। ये पिन के साथ मैच करके पहले ऐसे अंदर पूरा डाल देंगे और इसे प्रेस कर देंगे जेंटली। थोड़ा इस पर प्रेशर लगेगा मगर कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इंस्टॉल हो गया रैम। रैम इंस्टॉल करने से पहले बैटरी को डिस्कनेक्ट ज़रूर कर लेना और पावर बटन को 4 से 5 सेकंड के लिए प्रेस कर लेना, ताकि जितना भी सर्किट बोर्ड में इलेक्ट्रिसिटी है बैटरी की वो सारी आउट हो जाए, अदरवाइज़ बोर्ड शॉर्ट कर जाता है। तो ये स्टेप ज़रूर ध्यान रखना है कि बैटरी को निकालना ही निकालना है। ज़्यादा कुछ नहीं है, 5-10 स्क्रूज़ होते हैं जो हम वो करते हैं अनस्क्रू। दूसरा, टूथब्रश से साफ़ कर लीजिएगा। मैंने साफ़ कर लिया, इसको भी साफ़ कर लीजिएगा। हिंजेस वीक हैं इसके, तो बहुत ध्यान से खोलना। एक हिंज टूट गया है ड्यूरिंग अनइंस्टॉलेशन। तो पहले इसको लगा लेते हैं, फिर बैटरी को लगाएंगे। इसके जो, एक मिनट, इंस्टॉल हो गया, ये इंस्टॉल हो गया है। इसके जो हिंजेस हैं वो ढूंढते हैं। ये जो 2 वायर्स हैं ये इसकी लाइट की हैं, जो ROG लाइट जगती हैं। ये वाइट रंग के, ये आपको हुक दिख रहे हैं, इनके अंदर ये इंस्टॉल होगा। मैं एक बार इन्हें इंस्टॉल करके फिर आपको आगे दिखाता हूँ। ये आप इसको पकड़ के, ये वाइट वाले जो हैं इनके अंदर ऐसे डालेंगे। ध्यान से, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, कुछ नहीं करना, टूटनी नहीं चाहिए बस। इस तरीके से ये लग जाएंगे। इसके बाद हम लगाएंगे इन पे बैटरी। बैटरी को ऐसे, इसको ऐसे प्रेस करना है। ये बैटरी इसके साथ प्रेस करेंगे। इसके ऊपर एक मेटल का ये है शीट, उसको आगे कर देंगे जो इसे होल्ड करता है। एक मिनट, आपको फील हो जाएगा कि कनेक्ट हो गई है, जैसे ये कनेक्ट हो गई है। इसको करने के बाद एक बारी हम इसे चेक कर लेंगे ऑन करके। पेज कसने से पहले, ताकि कोई इशू है तो पता लग जाए। पहले बूट में टाइम लगेगा, उसके बाद ऑन हो जाएगा। बायस अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर बायस अपडेट करेंगे तो शायद बैटरी डिटेक्ट ना करे, तो बैटरी को फिर दोबारा से निकाल के डालना पड़ेगा। तो बायोस को पहले अपग्रेड कर लें, जितना भी लेटेस्ट वर्जन है जो अपडेट करके, जो भी फर्मवेयर्स हैं उसके बाद ही रैम को इंस्टॉल करें। ये इंस्टॉल हो गई है। एंटर करके मैं एक बार अपना पिन डाल दूँ। 8 GB लाइट्स चल रही हैं, मतलब सही कनेक्शंस आए हैं। एक बारी टास्क मैनेजर पर जाके चेक कर लेंगे।
कि बैटरी डिटेक्ट कर रहा है, सॉरी रैम डिटेक्ट कर रहा है कि नहीं। अब इस लैपटॉप में सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि 8 GB रैम का कोई इसमें फ़ायदा ही नहीं। ये देखिए 16 GB दिखा रहा है इंस्टॉल्ड, स्लॉट 2 यूज़ हुए हैं, 32 GB तक सपोर्ट करता है। मैं गेमिंग नहीं करता ज़्यादा, इसलिए मैंने 16 GB इंस्टॉल किया है, 8 GB का ऑलरेडी था। लेटर फ्यूचर में मैं इसको और अपग्रेड कर दूँगा, अभी नहीं। वी कैन सी कि दोनों रैम डिटेक्ट कर रहा है। स्लॉट 2 में 3200 हर्ट्ज़ की हार्डवेयर रिजर्व्ड है, और ये रही हार्ड डिस्क, ये रही वाईफाई। हार्ड डिस्क भी मैं इसको भी चेंज कर दूँगा, क्योंकि इंटेल की है, इसमें जेन 3 है, उसको जेन 4 से कर लेंगे, अभी काफ़ी सस्ती हो रखी है। तो ये था मोटा मोटा इंस्टॉलेशन। एक बार ये चेक कर लिया। अब हम इसको ना शट डाउन करके इसके जो स्क्रूज़ हैं उनको दोबारा से वो कर लेते हैं, शट डाउन। स्क्रूज़ को स्क्रू कर लेते हैं। पूरा जब शट डाउन हो जाए उसके बाद देखते हैं एक बारी। ये हो गया। ये यहाँ से प्रेस करते हुए चलेंगे आराम आराम से। यहाँ से ये मेरा एक हिंज टूट गया, तो ये फ्री हो रहा है, ये स्क्रू से अब पकड़ा जाएगा। ये हो गए। ये स्क्रूज़ आते हैं इसमें 4 छोटे, जो छोटे स्क्रूज़ हैं इधर लगेंगे, और बाकी सारे सेम साइज़ के हैं, जो यहाँ लगेंगे और यहाँ लगेंगे। और खोलने के लिए ये जो लाइन जा रही है, यहाँ पर आप एक ऐसा टूल, अगर आपके पास है तो इससे खोल लीजिए। अगर ये टूल नहीं है तो कोई भी पतला सा कार्ड लेकर, या फिर अगर नाखून है तो नाखून के ज़रिए इनको ऐसे यहाँ से कोने से उठाते हुए चले जाना है, और ये खुल जाएगा। और पूरा खींचना नहीं है। ओपन करने के बाद वो जो 8 GB लाइट्स के कनेक्टर्स हैं उनको पहले अनलॉक करना है। फिर ध्यान रखिएगा बैटरी को हटाना है। बैटरी के बाद 5 सेकंड्स तक पावर बटन को दबाना है, ताकि सर्किट बोर्ड में जितना भी करंट है वो ख़त्म हो जाए। वो करने के बाद ही आपको बैटरी इंस्टॉल करनी है। उससे पहले करेंगे तो मदरबोर्ड के शॉर्ट सर्किट होने के या फिर LCD स्क्रीन उड़ने के 100% चांसेस हैं। केसेस हुए हैं ऐसे, तो ध्यान रखिएगा। स्क्रू कर लेते हैं। ये मैंने 50 रुपये का आता है, ऑनलाइन मंगाया था बहुत पहले, तो आज ही काम आ रहा है। पहले कोने के चारों, फिर सेंटर के। ज़्यादा नहीं टाइट करना। मैं एक बार स्क्रू कर लूँ सारे, फिर आपके पास आता हूँ वापस। रैम मुझे पड़ी है अराउंड 1600 रुपये की, जो मैं बताना भूल गया। ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर करी थी। नेहरू प्लेस पे भी इतने की थी ये, सारी कंपनियों की। स्क्रू ज़्यादा टाइट नहीं कसने, प्लास्टिक का है सारा मामला। पहले की तरह बॉडीज़ नहीं रही हैं, सब टूट जाता है। और बहुत ही सॉफ्ट ब्रश से साफ़ करना है लैपटॉप को। टूथब्रश ले सकते हैं। ठीक है जी, ये था तो आज की इंस्टॉलेशन। आप खुद कर सकते हैं, वारंटी वाइड नहीं होती। फ़ोन करेंगे तो बोलेंगे वारंटी वाइड हो जाती है, मगर इनका कोई ऐसा स्टिकर नहीं था। वो थर्मल्स के नीचे स्टिकर है जो वारंटी वाइड का होता है। तो ये आप खुद इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर वारंटी का है भी तो आप इंस्टॉल करके यूज़ करिए। कुछ क्लेम लेना है तो इसको रैम को अनइंस्टॉल करके फिर वारंटी क्लेम ले लीजिए, उनको पता ही लगेगा इंस्टॉल करी थी कि नहीं करी थी।
क्योंकि बिना रैम के तो इस लैपटॉप का कुछ हो ही नहीं सकता। सीन ख़राब है। 16 GB चाहिए। 8 GB पर टोटल मार रहा है। ये तो हो गए सारे पेज इंस्टॉल। ओके, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ये सारे इंस्टॉल हो गए। ये जी मेरे 2 हिंज टूट गए हैं, ये थोड़ा गैप आ गया। मैंने नहीं तोड़े, सर्विस वाला आया था, LCD चेंज हुई है इसकी एक बारी, उसने तोड़ दिया। ये हो गए हैं, यहाँ से एकदम परफेक्टली फाइन है। ये लैपटॉप है, एक बारी और ऑन करके देख लेते हैं क्या स्पीड आ रही है। देखिए फर्स्ट बूट में टाइम लिया, अब काफ़ी जल्दी हो गया। ये था जी इंस्टॉलेशन ऑफ रैम ROG Strix G15 सीरीज़ में, गेमिंग लैपटॉप में। बहुत ही आसान है, खुद कर लीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं आप लोगों से। सी या, बाय बाय, एंड डू सब्सक्राइब फॉर फर्दर अपडेट्स।